जमी के बालों में खाक देखो उजड़ गया। ये वीडियो आपने देखी, आपको लगा होगा कि भैंस जो है वो पानी से बचकर भाग रही है। ऐसा नहीं है, ये मदद के लिए आई है। इसका बच्चा पीछे पानी में फंसा हुआ है सैलाब में, और इंसानों से मदद की तलबगार है, और ये इशारे कर रही है कि पीछे मेरा बच्चा पानी में फंसा हुआ है, आप उसको बचाएं। लेकिन इंसान सिर्फ वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पे अपलोड कर रहा है। हुकूमत यहाँ पे बेहिस है, इंसान और जानवर दोनों मर रहे हैं।